ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਅੱਗੇ ਸਾਖੀ ਦੂਸਰੀ ਚੱਲੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਕਲਗੀ ਤਾਰਾ 10 ਅਵਤਾਰ ਜੋਤ ਨਿਰੰਕਾਰੀ ਰਾਖੋ ਪੈਜ ਹਮਾਰੀ ਜੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਿਮਾਨਿਆਂ ਕੇ ਮਾਨਿਤਾਨਿਆਂ ਦੇ ਤਾਨ ਨਿਆਸਰੀਆਂ ਕੇ ਆਸਰੇ ਐਸੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੋਤੀ ਸਰੂਪ ਜੀ ਕੇ ਚਰਨ ਕਵਲੋਂ ਮੇ ਸਰਬ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਵਾਚਨਾ ਜੀ ਭਗਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋਵੇ ਜੀ सच्चे शाह आपकी आज्ञा से आए खोज करने से परम पवित्र श्री हरसर सुदासर जी तीर्थ का दर्शन किया मन वड्डा आनंद हुआ और आपकी दया करके माता गंगा का हरसत भी प्राप्त हुआ श्री जपजी जी साहब जी के पाठ करके कड़ा प्रसाद करवा कर अरदास करके फुल भी श्री रामसर जी तो स्नान करवा के रावी के बीच प्रवाह कर दिए बड़ा बैराग हुआ अब आपको दर्शन करने को मन हुआ है ऐसी प्रार्थना लिख कर अरदास लिफाफे में बंद करके हिम्मत देव के हाथ विखे दे कर ए कहा के आप जल्दी जाकर सच्चे पातशाह का दर्शन करो और असी भी पाँच दिन तीकर श्री महाराज के चरणा वि हाजिर होवांगे हिम्मत देव ए बात सुनकर बड़ा प्रसन्न हुआ आर बड़े आनंद से दिन रात चला सतलुधर से पार लंघ कर आनंदपुर विखे जाए पहुँचा सच्चे पातशाह जी दे जा जाके बैठ के सीस निभा कर पेटा दिया ता श्री गुरु जी संगत से समाचार पूछा अरदास पढ़ कर संगत को मान दिया हर बचन किया सिखो हिम्मत देव को ले जाओ गर्म जल से स्नान करवा की दूध छकाओ रस्ते काथ केवा उतर जावेगा। सिखा ने थोड़े दिन श्री हरसर जी में हर रोज श्री जपजी साहब जी का पाठ करके आर फुल प्रवाह कर आनंद सुजगत होकर कड़ा प्रसाद करवाए कर अरदास सोध कर अधीन हो के चलने की तैयारी करी धीरे धीरे चल सत लुदर इश्नान करके जाए गुरु जी के दर्शन किए आर चरणों में शीश निवाय दर्शन पाया शोभा रूपी तख्त पर दीवान में श्री सतगुरु जी विराजमान थे सिख दर्शन करके निहाल हुए आर कहा वा श्री गुरु नानक जी हर गोविंद सिंह जी तेरी सच्ची कला सच्चा फरमान सिखों के प्रेम से मगन हुआ श्री गुरु जी तन तन कह कर वचन किया निहाल हुए जो श्री गुरु तेग बहादुर जी के फुल प्रवाहे कहो भक्त मल कैसा को तीर्थ है हाँ जी सत है। रूप तीर्थ पातशाह गंगा जी कहा मैं श्री अकाल पुरख जी के हुक्म से तप करने को संत रूप धार करके यहाँ रहती हूँ जो सिख श्री जपजी साहब जी का दूध आहार करके पाठ करे शुद्ध मन से तो ही अकाल पुरख जी के दरबार विखे प्रवान और मैं भी उसको दर्शन देवगी और जो सिख सिखनिया इश्नान करके जप तप वर्त कर करे कड़ा प्रसाद लेकर तथा शक्त पेटा लेकर हाजिर हो गे। उसका फल तिल का मन हो के प्राप्त हो और उसको किसी तीर्थ की भाषा ना रहेगी गुरु जी ये वचन सुनकर बड़े आनंद हुए आर हुकम देकर कड़ा प्रसाद कराए जोड़ मेल आनंद होकर प्राता का श्री गुरु तेग बहादुर जी अगे अरदास करके प्रशाद वरताए आज्ञा को पाए कर नांगरी तुरंत उदम करके श्री वाहेगुरु जी का जाप करके प्रसाद अमृत वेले तैयार कर दीवान गुरु के विखे लेकर हाजिर हुआ सिख आसा दार लगाए आनंद साहब जी का पाठ कर अरदास लगे वरतान तगिया राग मार्ज विचो शब्द उचारिया सो हो वत जो चित ना होए ताका हुक्मे कोए इस प्रकार शब्द पढ़कर कर भोग पाया बोलो भाई जी वाहेगुरु वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह